अरे मोदी जी, पहले तो आप पर दूसरा ट्रैक्टर था, ये दूसरा ट्रैक्टर खरीद लिया आपने। ये ट्रैक्टर नया तो लगता नहीं है और ज्यादा पुराना भी नहीं लगता है। किससे खरीदा है? बिल्कुल राहुल, तुम सही कह रहे हो। ये 1 साल चला हुआ ट्रैक्टर था, केजरीवाल जी से मैंने खरीदा है। लेकिन मोदी जी, 1 साल चलाने के बाद केजरीवाल जी ने ये ट्रैक्टर क्यों बेच दिया आपको? भाई ये तो वो ही जाने उन्होंने क्यों बेच दिया। मुझे अच्छे दाम में मिल गया, मैंने खरीद लिया केजरीवाल से ये ट्रैक्टर। अरे मोदी जी, एक बात कहूँ, आपको तो मालूम ही है, मेरा 2 बीघा खेत का एक टुकड़ा है, उसकी जुताई कर देना कल को अपने इस ट्रैक्टर से। राहुल, मैं जुताई तो कर दूंगा, लेकिन जो पिछला ट्रैक्टर था, मैंने उस ट्रैक्टर से तुम्हारे खेत की जुताई की थी। उस जुताई की आज तक तुमने पैसे मुझे नहीं दिए और तुम मुझसे दोबारा खेत की जुताई करवाना चाहती हो। मैं नगद पैसे लूंगा अपने ट्रैक्टर से तुम्हारे खेत की जुताई करने के, समझ लो। उधार का काम मैंने छोड़ दिया है, मैंने ये ट्रैक्टर भी नगद पैसा देकर खरीदा है। और भाई लोगों, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।